हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। और आज हम करने वाले हैं बाइक की मरम्मत। करने वाले नहीं, करवाने वाले हैं। ये बॉय मलंगनी बिल्कुल तैयार खड़ी है जी। ले जा तू मुझे मेरा कम करवाने। गली गैंग अखरोट खेल रहा है। और यार इन बच्चों को और कोई काम ही नहीं है, यकीन करो। हाँ जी, तो घर से निकल पड़े हैं और हम मकैनिक के पास जा रहे हैं। यार व्लॉग मैं बनाउण डया होना, लोकी पता नहीं क्यों देखते यार, पता नहीं क्यों देखते। अजीब ही, मतलब जिदा किसी को कभी वीडियो बनाते ना देखा हो, है ना। खैर अपने को क्या, अपने को तो बस पानी तो नहीं, लेकिन वीडियो बनाने का। अच्छा जी, तो निकल पड़े, फिर गिर पड़े, कोई मिला ना सहारा, क्या करें, सुनी नहीं ज़माने ने तेरी मेरी कहानियाँ। पता की है कि ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਗਾਣ ਗਾਉਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਉੱਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗਾਣਾ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਗਾਣਾ ਗਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ गिर पड़े तो फिर गिर पड़े, अच्छा इदा करके मैं ना थोड़ा गाना गुना गाने लग गया। खैर छो इस गल, आप हम जा रहे हैं एक सॉरी, तो अभी हम जा रहे हैं जी मकैनिक के पास, और मलंगनी के ऊपर पूरा 2000 रुपये लगाने वाले हैं। ठीक है, अच्छा मैंने समझ नहीं आनी कि मैं पंजाबी ब्लॉग बनावा कि उर्दू ब्लॉग बनावा। तुम मैंने दसना कि मैं कितना करके खेडना है ना, आहो कमेंट करके। आप लोगों ने ना ज़्यादा जो है ना मेरी फील के ऊपर देखना है कि कौन सी फील ज़्यादा अच्छी दे रहा है, मतलब उर्दू टेक्सचर अच्छा नज़ारे दे रहा है, या फिर अपनी पंजाबी के तुहानू बहुता मज़ा आता है ना। इदा करके तो ब्रेक तो लग गई भला, क्योंकि अगे ज़्यादा ट्रैफिक आ गई है ना। अच्छा खैर, तो आप गल करने थे जी कमेंट करने ना, तो आप लोगों ने मुझे कमेंट करके बताना है जी उर्दू में व्लॉग्स बनाना अच्छा लगेगा या मुझे पंजाबी में। पंजाबी में ऐसा होगा ना, क्योंकि पंजाबी मेरी मादरी ज़ुबान है, तो इसमें जो है ना जब मैं बोलूँगा तो और तरह का टेक्सचर आएगा, और जब मैं उर्दू बोलूँगा, क्योंकि वो मेरी मादरी ज़ुबान तो नहीं है लेकिन मेरी कौमी ज़ुबान तो ज़रूर है ना। अच्छा, तो ऐसा है कि जब मैं क्योंकि मैं पाकिस्तानी हूँ, तो इसलिए मेरी कौमी ज़ुबान उर्दू है। हालांकि उर्दू जो है ना 80% लोग नहीं बोलते पाकिस्तान में, सीरियसली हाँ ना, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों मुझे ये फील आना शुरू हो गया कि शायद मुझे पंजाबी में ही ब्लॉग बनाने चाहिए। अरे कहना क्या चाहते हो? खैर अभी हम रास्ते में जाके बात करता हूँ अली भाई से, जब मैं स्पेयर पार्ट लूँगा। हाँ निकल सुनी नहीं ज़माने ने तेरी मेरी कहानियाँ। मार्केट का पहुँच, पर जेड़ा गाना एक बार बंदे के देह ते चढ़ जाता ना, वो फिर उतरता नहीं। जिदा हुण मेरी ज़ुबान ते गाना चढ़ गया। अच्छा ये की क्वालिटी का भी फर्क है ना भला? मिलेगा 1300 का, इन्हें 100 का फर्क है बस। अच्छा 1400 वाला वा, ये कोई छोटी वड्डी गरारी का कोई मसला तो नहीं होंदा भाई? कंपनी का करके है कि यहाँ मटीरियल च फर्क है? पक्की गल आ, फिर आ दे दियो। हैं सो महंगा यार कंपनी का करके कहते यार क्वालिटी चंगी छोटी गरारी दी। हाँ ये देखो ही है, नहीं ये गरारी का ही फर्क है, छोटी वड्डी नहीं का? बराबर ही पाया, ਅਸੀਂ ਪਾਇਆ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਨੇ, ਕਿਹੜੀ ਗੱਡੀ ਪਾਇਆ ਸੀ ਯਾਰ। आ पाया होया तुसीं? ਆ ਪਾਇਆ ਯਾਰ। ਇਹ ਦੇ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਇਹੀ ਪਾ ਲੈਣੇ। ਹੋਰ ਨਾਲ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚੀਜ਼ ਪੈਣੀ ਪੁਣੀ? ਹੋਰ ਦੇਖ ਕੇ ਯਾਰ ਟਾਪੇ ਹੈਗੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? ਟਾਪੇ ਟਾਪੇ ਬੈਰੰਗ ਵੀ ਮਿਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਬੈਰੰਗ ਦੇਖ ਲਓ। ਬੈਰਿੰਗ ਚਲੋ ਮਕੈਨਿਕ को पता कर लूँगे, ਜੇ ਕੋਈ ਮਾਮਲਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਰਨਾ ਹੋਰ बस। हाँ जी, ले लिया सामान। अच्छा, तो जानी बात कुछ ऐसे है कि मैंने सामान तो ले लिया है, ठीक है, और ऑयल भी ले लिया, लेकिन यार मुझे ना अभी तलाश है किसी मकैनिक की जो एक हो लॉयल सा। गल पता की आ, मकैनिक यार लुटते बहुत आ, यकीन करो। की दसा तुहानूं, मैं हर बारी जदों गड्डी का काम कराउना ना, हर बारी कोई ना कोई मकैनिक चेंज कर लेना, तो हर बारी थोकी लाउंदे, पता नहीं क्यों। मैनूं समझ नहीं आती यार बंदे क्यों नहीं
क्यों नहीं हटते है मतलब। अच्छा जी मकैनिक के पास आ गए हैं, ठीक है, गाड़ी उसे मैंने दे दी है, मैं वेट कर रहा हूँ बैठा। अच्छा बंदा है। ओके। 1 hour later. एक घंटा हो गया। Two hours later. 2 घंटे हो गए। अच्छा जी ਮਲੰਗਣੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ ਆ ਬਲੀਚ ਦੇ ਪੈਂਪਰ ਲੈਣ। ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਗੱਲ ਇਦਾਂ ਕਿ ਨਿਆਣੇ ਹੋ ਤਾਂ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਨਿਆਣੇ ਖਾਣ ਦਾ ਤੇ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਹੀ ਰੱਖਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਢਣ ਦਾ ਟੱਟੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਵੀ ਰੱਖਣਾ ਵਾ, ਉਹ ਵੀ ਪੈਂਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਭਾਈ, ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਹਾਂ ਮਹੀਨੇ ਦਾ 2000 ਦੇ ਪੈਂਪਰ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਬੜਾ ਮੁੰਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਵਿਆਹ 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 ਕਰਾ ਲਓ, ਸਾਲਿਓ ਬਾਅਦ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗੂ ਤੁਹਾਨੂੰ। 3 hours later. ਬਾਈ 1 ਘੰਟਾ ਹੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬੈਠੇ ਨੂੰ। ਗੱਡੀ ਖੋਲਦੀ ਹੋਈ ਆ, ਚੱਕਾ ਚੁੱਕਾ ਖੋਲਦਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹਾਥੀ ਦੇ ਪੂਛਲ ਨਾਲ ਬੰਨਿਆ ਹੋਇਆ। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? ਹਾਂਜੀ ਪਿਆਰਿਓ ਮੋਤੀਆਂ ਵਾਲਿਓ, ਬਾਈਕ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਾ ਲਿਆ, वलीद के मेंबर रह गए। वलीद के मेंबर अभी हम जो है ना वो कल लेंगे। गरारी सेट तो हो गया ओके, और इंजन ऑयल भी कर लिया चेंज, और लेकिन ऊपर से हालत इसकी वैसे ही है जैसे हो गया। और ये देखें जी गली गैंग में क्या चल रहा है। हाँ जी तो आज का व्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं गाइस, और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और एक बात लाजमी मुझे आप ये बता दें कि कमेंट करके कि जो है व्लॉग्स मैं उर्दू में बनाया करूँ या फिर पंजाबी चलन दिए, या फिर तीसरा राह भी हैगा कि जिस तरह का आ व्लॉग बनाया उर्दू पंजाबी मिक्स एवें गदड़ाया करके, लाजमी कमेंट करके दस दो हैं, तो सब्सक्राइब भी कर दो। बाय बाय बोलो। हाँ वलीद अल्लाह में टाटा ही आ।